हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा वर्क है। आज का ये अपडेट है हमारा, देख सकते हैं आप। अब बारिश का मौसम है तो हम सोचा यार रूम में चला जाए, छुट्टी का टाइम भी हो गया। आज ओवर टाइम नहीं करेंगे, चलो छोड़ो यार ओवर टाइम। ये तो इतना तकलीफ़ हो रहा है काम में यार ब्रदर, बहुत तकलीफ़ होता है। देखो कितना स्लोप, ये स्लोप में हमने क्लैम लगाया, देखो देख सकते हैं आप। ये देखो क्लैम का वेल्डिंग हो चुका है। ये देखो एक कोना है, वहाँ पे जाके क्लैम मारा हमने, देख सकते हैं आप। ये पालिंग लग चुका है ऑलरेडी, 90 सेंटी में पालिंग लग चुका है ऑलरेडी। तीन लाइनें, फुल लाइनें 18 मीटर है, सीट लगेंगे इसमें। बाकी वो साइड और वो साइड, ये साइड बाद में लगेंगे, बाद में वर्क करेगा। बाकी ये फ्रंट साइड पहले करना मांगता है शो के लिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में साथ। ओके फ्रेंड्स, लाइक कर लिए, कमेंट कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बाकी कमेंट कीजिए ज़बरदस्त।